हेलो दोस्तों, नमस्ते, प्रणाम। आप सभी लोग कैसे हैं? उम्मीद कर रही हूँ आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अच्छे से होंगे दोस्तों। और आप सबके बीच एक अवधी पारंपरिक गीत सुनाने जा रही हूँ जो सीता और राम के ऊपर बनाई हूँ। अगर आप सबको अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना और मेरा पूरा सपोर्ट करना दोस्तों। मैं आप सबके बीच अपने गीत को प्रस्तुत करने जा रही हूँ। राम जी से पूछाई सीता जी की सखियाँ हो, राम जी से पूछाई सीता जी की सखियाँ हो। अरे आया कहाँ धनुधारी, हाँ सीताराम से बनी। आया कहाँ हो धनुधारी, हाँ सीताराम से भजो। जनक नगरिया में आए सीता जी की सखियाँ हो। अरे आए हम बन फुलवारी, हाँ सीताराम से भजो। अरे भांवरा कराई किलकारी, हाँ सीताराम से भजो। अरे के कई हाया तू ही उलारू से दुलारू हो। अरे के कई हाया तू ही उलारू से दुलारू हो। अरे के हाई तोहार महतारी, हाँ सीताराम से भजो। अरे के हाई तोहर महतारी, हाँ सीताराम से भजो। राजा दशरथ जी के उलारू से दुलारू हो। राजा दशरथ जी के उलारू से दुलारू हो। अरे कौशल्या महतारी, हाँ सीताराम से भजो। अरे सुमित्रा है हमारी महतारी, हाँ सीताराम से भजो। राम जी से पूछाई सीता जी की सखियाँ हो। राम जी से पूछाई सीता जी की सखियाँ हो। अरे आया कहाँ धनुधारी, हाँ सीताराम से भजो। रामायण लक्ष्मण हम दोनों भैया हो। रामायण लक्ष्मण हम दोनों भैया हो। आए जनकपुरी ससुरारी, हाँ सीताराम से भजो। अरे आए जनकपुर ससुरारी, हाँ सीताराम से भजो। राम जी से पूछाई सीता जी की सखियाँ हो। अरे आया कहाँ हो धनुधारी, हाँ सीताराम से भजो।